हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? स्वागत है आपका अपने जीत मोटोलिंग यूट्यूब चैनल पे। और जैसे कि आपने मेरा पिछला वीडियो देखा ही था कि मेरे को गाड़ी में इशू आया था और उसको मैं सर्विस सेंटर लेके आया तो मेरे को वापस शोरूम पे आना पड़ा आकर मोटर्स पे। देख सकते हैं आप ये। तो मेरे को जो इसमें इशू आ रहा था तो मेरे को बहुत अच्छा यहाँ से सपोर्ट मिला है आकड़ वालों के यहाँ से। और उन्होंने मेरे को बिना किसी दिक्कत आए, बिना किसी मेरे को परेशानी में डाले, उन्होंने सीधा मेरे को ये बोला, सर अगर आपको गाड़ी में इशू आ रहा है तो कोई इशू बात नहीं है, हम उसको रिसॉल्व करेंगे, आपको दूसरी गाड़ी देंगे। तो उन्होंने अपने को दूसरी गाड़ी दे चुके हैं। ये गाड़ी एकदम ओके है। अपन टेस्ट ड्राइव भी ले ली इस गाड़ी की। तो अपन बड़ा थैंक यू बोल रहे हैं हीरो वालों को और ऊपर से आकड़ मोटर्स को, जो उन्होंने अपना अच्छा सपोर्ट किया। और आगे वीडियो